शुरू में OSI, इससे पहले DoD मॉडल हुआ करता था, जिसको आप TCP/IP मॉडल के नाम से जानते हो। एंड हमेशा हम कंफ्यूज होते हैं अबाउट दिस पार्ट, दैट OSI रेफरेंस मॉडल है या TCP/IP मॉडल है। तो OSI जो है रेफरेंस मॉडल यूज़ करते हैं, हाउएवर TCP/IP मॉडल अब नहीं यूज़ होता, TCP/IP प्रोटोकॉल सूट यूज़ होता है, जो कि आपको प्रोटोकॉल्स बताता है कि रेफरेंस मॉडल में प्रोटोकॉल्स कौन कौन सी लेयर के ऊपर यूज़ में आए। ठीक है, सो अब अगर आप बोलोगे भी तो TCP/IP, अगर आपको कोई कंफ्यूज करने के लिए बोले तो कि TCP/IP मॉडल, तो आपको सीधे सीधे बोलना है TCP/IP प्रोटोकॉल सूट, नॉट मॉडल, बिकॉज TCP/IP मॉडल वॉज यूज अर्लियर वेन देर वॉज नो OSI मॉडल, दैट्स वेन TCP/IP मॉडल वॉज यूज। सो नाउ वी हैव वॉट इन OSI, वी हैड 7 लेयर्स, एप्लीकेशन लेयर, देन कम्स प्रेजेंटेशन लेयर, एंड देन अगर इन तीनों को TCP/IP में रिप्रेजेंट करना हो तो इन तीनों की एक ही एप्लीकेशन लेयर बनती थी ऑफ DoD। मतलब एप्लीकेशन लेयर का ही काम था प्रेजेंटेशन का काम भी करना, सेशन का भी काम करना और एप्लीकेशन का भी काम करना व्हेन इट कम्स टू TCP/IP। जब TCP/IP के रेफरेंस मॉडल हुआ करता था तब। नेक्स्ट लेयर हमारी कौन सी आती थी? ट्रांसपोर्ट लेयर। इस लेयर को नाम दिया गया होस्ट टू होस्ट लेयर। देन थर्ड लेयर हमारी कौन सी थी? इस लेयर को रिप्रेजेंट करा गया इंटरनेट लेयर्स। देन हमारे पास में इसके बाद कौन सी लेयर थी? इन दोनों लेयर्स को एक्सेस लेयर्स। सो TCP/IP मॉडल में जो लेयर्स थी वो कितनी थी आपकी? टोटल 4। वेयर एज व्हेन इट कम्स टू OSI वी हैड 7 लेयर्स। It was not completely explaining exactly what is the process happening in the application layer, complete detail related to information. Neither it was explaining exactly what is happening at the data link layer, as in like, you know, at the access layer, what is the functionality of the access layer as far as when any upper layer protocol is basically being received. So this was a drawback. Besides that, TCP/IP model, I mean, like, you know, it was not any kind of a standard. Vendors were using their own application, their own protocols, and they were not sharing it with anyone else. So OSI basically gave everyone a sort of a reference model, as in like, you know, or like open standard sort of, that this is how the protocol is basically going to behave and this is how the protocols are going to work on. So that's when, like, you know, the open standard protocols also came to the picture. There was no hard coded, like, you know, what is the application, specific application. I mean, IBM was not sharing its own application, complete restricted. Yes, we have an application. I mean, if you want to use, you have to probably pay extra amount of money. So same goes with different vendors. Now the OSI came into the picture, everyone started using the same mechanism, the same codings, the same protocols, and that's when, like, you know, they think. Not really. I mean,
we can I really cannot speak about, like, you know, what kind of protocols were there when we were in 1960s or 70s. I cannot. I was not born, and I have never studied about that particular protocols. So can't discuss about that particular part. So these were the reference model. Now the thing is this: if we understand these layers, we can understand what are the protocols which works on these layers. So now this is not a model anymore. Now they call it basically a so application layer has a lot of protocols. Like, for example, Telnet, SSH, FTP, TFTP, SMTP, SNMP. These are some protocols which belongs to the application layer of the TCP/IP protocol suite. There are so many, but I'm only like, you know, we have a limited time, we have limited resources, so we'll have to shuffle down to only restricted protocols. However, the CCNA course doesn't allow you to go on. There is no limit. I mean, in your books you will not find IMAP or POP discussed. I'm discussing about it, right? Yes, we have SMTP, SNMP. They are not going into the details related to the SNMP SNMP configurations. As far as the book is concerned, I mean, it's just the explanation how it works. What is the functionality of the SNMP? That's it. I mean, regarding the protocol. So we are not going to go into the detail about this thing. FTP is also limited. TFTP we will be using configuration. Also we are going to use. So we will be using the SMTP. SMTP. We cannot create an email exchange server on these environments. You have a laptop of a 2 GB RAM. I mean, how can you give 2 GB, 4 GB? I mean, depending on different people, different side of an laptops. So we cannot really create an SMTP server over here and then do a practical on these kind of things, right? Are you understanding my point? SMTP ka yahan par main example nahi create kar sakta aapko. SMTP ka example exchange server anyways a Microsoft exchange server mein banaunga. To Microsoft pad rahe hum log nahi. We are only going to understand how this thing work. And that's it. That's about it. We cannot understand the SMTP's complete behavior in these environments where we are going to work. ठीक है? आपको virtualizations आनी चाहिए तब उससे पहले VMware वगैरह सीख कराना पड़ेगा. Then वो possible है नहीं. So हम लोग को restrict करना पड़ेगा. यहाँ पर protocols वगैरह कोई समझेंगे? DHCP. Yes, it is an important protocol, and we are going to configure a router and a switch also. With the DHCP configuration, so हम लोग सीखेंगे इसकी configurations को. DNS को configure करना भी हम लोग सीखेंगे. NTP बहुत छोटा सा practical है. दो command का practical है. बहुत आराम से हो जाएगा. SSH telnet, इसके बगैर तो network engineer की दुनिया ही नहीं है. ठीक है. So we are going to configure these things. FTP we can, like, in a sort of work on to this.
when we are going to download certain files from downstairs, we can see exactly how the communication is happening using Wireshark. तो नेक्स्ट प्रोटो नेक्स्ट लेयर जो आती है वो आती है आपकी कौन सी होस्ट टू होस्ट लेयर. होस्ट टू होस्ट लेयर के अंदर हमारे प्रोटोकॉल ही कौन से चलते हैं हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया. वी आर नॉट गोना गो इनटू डिटेल एनीथिंग रिलेटेड टू द टीसीपी यूडीपी. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इवन द हेडर्स आल्सो वी हैव डिस्कस्ड अबाउट राइट. सो नो टीसीपी यूडीपी हेडर. देन कम्स द इंटरनेट लेयर. इंटरनेट लेयर the protocol I wanted to discuss at the internet layer, I mean of course the IP as a protocol itself is there. Then I wanted to discuss about ICMP, but we have already covered the ICMP protocol as a network layer protocol. Also I wanted to discuss about, we have covered that also, the data link layer protocol. There are few protocols we wanted to discuss about, that is HDLC, frame relay. These are all WAN related topics. I want to focus on right now LAN and not WAN. Once we will be reaching to the WAN connections, on that time I will discuss about these few protocols. HDLC, frame relay, we have one more protocol, PPP, point to point protocol, right? So these are access layer protocol. However, at the access layer we have studied about little bit about, we have discussed about the header also, Ethernet header, the preamble, the destination MAC, the source MAC, then the type, then of course the data, and then the FCS, frame check sequence, right? So frames, we have discussed about it. So most of the time the only topics we haven't covered up till now is telnet, SSH, FTP, DFTP, SMTP, SNMP, IMAP, POP, HTTP, HTTPS, DNS, DHCP, DNS, and NTP. So we will discuss about step by step each and every protocol, and then understand. This is, the class is all about going to be little theory concept, how these things works. That's it. No configurations as such in these topics are concerned. When we will reach to these topics, as in like once I'm done with the IP addressing and the iOS, the operating system of the Cisco, once we are done with this thing, then of course we will be doing the practicals of SSH, telnet, DHCP at the very first. And of course TFTP is also going to be involved. मतलब TFTP, Telnet, SSH, DHCP, DNS, ये चार ऐसे टॉपिक्स हैं जो हम लोग शुरू शुरू के अंदर ही डिस्कस कर लेंगे और प्रैक्टिकल भी खत्म कर लेंगे. बट अभी फिलहाल के लिए सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट रिलेटेड, प्रैक्टिकल रिलेटेड सिनेरियो. सो टेलनेट, आज ही मैंने अपने कुछ स्टूडेंट्स को पूछा एग्जैक्टली एप्लीकेशन लेयर के 10 प्रोटोकॉल बताओ, टेलनेट तक याद नहीं आ रहा. रोज करते हैं टेलनेट, पिछले 3 महीने से टेलनेट कर रहे हैं, बट याद नहीं आ रहा, दिमाग नहीं आ रहा. वी डोंट रिमेंबर द वेरी फर्स्ट लाइन. वी रिमेंबर टेलनेट है प्रोटोकॉल, वी रिमेंबर हाउ यूज इट, हाउ टू यूज इट, बट वी डोंट रिमेंबर विच लेयर इट बिलोंग्स टू. ये याद नहीं रहता. कोई ने पूछ लिया एप्लीकेशन लेयर का 2-4 प्रोटोकॉल ही बता दो लिस्ट के अंदर आपके, हो दुनिया भर की चीजें याद आ जाएंगी, बट जो रात दिन यूज करते हैं वो याद नहीं आएगा. फोकस उधर पर नहीं जाता. It is used to take a CLI of the remote device. Mind you, CLI, not GUI or anything. CLI, command line interface.
telnet client, telnet server. When you take an access of a router, हम लोग routing switching पढ़ रहे हैं, Windows की machine का भी आप CLI ले सकते हो using telnet, ठीक है? But हम लोग routing switching पढ़ रहे हैं, तो मैं routing switching से related है. So by default आपकी Windows की functionality जो नहीं है वो allow नहीं करती आपको telnet और SSH telnet करने के लिए. So you need to make sure your what thing is up. Control panel. Programs. Turn Windows feature. By default, this is the scenario. It's not ticked. If it is not ticked, your PC cannot become Telnet client. Your Windows machine cannot become Telnet client. अब आप command prompt के ऊपर Telnet command मार मार कर थक गए, but command चली नहीं रही. क्या error दे रही है? This command is not supported. Or something like that. Then what you will do? क्या आप इसका मतलब आपका PC कभी भी Telnet का client नहीं बन सकता? मतलब आपका कभी भी PC किसी और device का CLI नहीं ले सकता? नहीं, ऐसा नहीं है. It's just that the service by default is turned on, turned off, disabled होती है. So you need to turn it off. Make sure you do this thing. If you are using a command prompt, mind you, if you are using a command prompt क्या? If you are using command prompt and then doing a telnet to any of the device. If you have a third party application, you don't need to turn it on. You don't need to do anything. If you are using a third party application, your third party application would be PuTTY or either secure CRT. Most of the time, like if you are using a window machine, अगर आप windows machine use कर रहे हो या फिर आप अगर windows machine use कर रहे हो तो आपके पास में दो option है, third party application जिसके through आप किसी device का telnet या SSH CLI access ले सकते हो command prompt के अलावा. तो आपको या तो ये application use करनी पड़ेगी जो कि प्रोवाइड करती है CLI, ये पेड एप्लीकेशन है बट मैंने आपको क्रैक फाइल दे रखी है. दूसरा PuTTY, इट्स अ फ्री एप्लीकेशन, ड्रैग एंड ड्रॉप है, बहुत लाइट एप्लीकेशन है. तो इसमें आप क्या सिलेक्ट करोगे, टेलनेट यहाँ पर, और टेलनेट जिस डिवाइस का टेलनेट एक्सेस लेना है वो डिवाइस का आईपी एड्रेस. देखो पोर्ट नंबर ऑलरेडी बाई डिफॉल्ट क्या लिखा हुआ आ रहा है, 23. तो बाई डिफॉल्ट सिस्को का जो PuTTY का टेलनेट का जो पोर्ट नंबर है वो क्या है, 23 फिक्स है. किस एंड के लिए, सर्वर एंड के लिए. क्लाइंट एंड के पर अपने आप रैंडम पोर्ट यूज करा जाता है. तो इस एंड का पोर्ट नंबर क्या होगा और इस एंड का क्या होगा पोर्ट नंबर, रैंडम, ठीक है. सो जब भी कोई ट्रैफिक इधर से इस डायरेक्शन में जाएगा, मतलब क्लाइंट से सर्वर की तरफ जाएगा, तो सोर्स पोर्ट क्या लगेगा, डेस्टिनेशन पोर्ट क्या होगा. अब रिप्लाई आएगा तो क्या होगा, सोर्स 23, डेस्टिनेशन पोर्ट रैंडम पोर्ट, ठीक है. नाउ विद दिस थिंग यू विल बी एबल टू रियलाइज एग्जैक्टली, अगर आपको कभी पैकेट कैप्चर करने को मिल जाए या कभी कोई पैकेट बताए जिसका बोले कि सोर्स पोर्ट 23 था, आपको क्या लॉजिक समझ में आएगा भाई, किधर क्या, कौन सा पैकेट किधर से आ रहा है, क्या कर रहा है, किस चीज का पैकेट है, 23 पोर्ट नंबर, मतलब किसका, टेलनेट का.
और पैकेट कहाँ से आ रहा है, सोर्स पोर्ट अगर 23 है मतलब सर्वर से ही आ रहा है, जा कहीं पे भी रहा होगा, आ कहाँ से रहा है, सर्वर। सर्वर मतलब क्या, कोई डिवाइस रिस्पॉन्ड बैक कर रही है, कोई डिवाइस अपना कमांड लाइन सामने वाली डिवाइस को प्रोवाइड कर रही है, ठीक है। ये है आपका टेलनेट का बिहेवियर। ड्रॉबैक की बात करते हैं भाई, ड्रॉबैक बहुत बड़ा है। जितनी भी डेटा एक्सचेंज होती है इन केस ऑफ टेलनेट, पूरा डेटा क्या होता है, प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेट में होता है। प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेट मतलब कोई भी रीडेबल फॉर्मेट, कोई भी पढ़ सकता है उसको। बिसाइड्स दैट ये तो होता ही है, डेटा तो एक्सचेंज होता ही है नॉर्मल्स में। जितना भी जितने भी यूजर नेम पासवर्ड्स लॉगिन ऑथेंटिकेशन से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन होती है, लॉगिन इन्फॉर्मेशन, यूजर नेम पासवर्ड, इनेबल पासवर्ड्स, जो भी पासवर्ड्स होते हैं वो सारे के सारे भी प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेट में जाते हैं। अब प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेट में जा रहे हैं इसका मतलब क्या, बीच में अगर कोई ने कैप्चर कर लिया तो वो कभी भी उन यूज़र नेम लॉगिन्स को चेक कर कर यूज़ कर कर कभी भी आपके डेटाबेस के ऊपर अटैक जनरेट कर सकता है, विच इज़ नॉट राइट, जो सही नहीं है। तो गाइस इतना पार्ट तो सिंपल सा ही था, जैसा रिपीट सा हो रहा हो,
But it is also an application layer protocol. It provides a CLI of the remote device. As such, uses TCP protocol at transport layer. Port number is 22. और यहाँ पर लिख दिया मैंने किसका? Server. It is a secure as data exchange between SSH. It is secure as data exchange between SSH client and SSH server is in encrypted format. Second point कौनसा? It also provides CLI of the remote device. देखो ऐसा है. सेकेंड पॉइंट को अगर हम रियल टाइम से समझते हैं एग्जैक्टली आप यहाँ बैठे हो इंडिया के अंदर, आपको एरिसन ने एक जॉब दे दी. एरिसन ने बोला आपको नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर, आप नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर की टीम के अंदर हो और आप क्या करोगे, ट्रबल शूट करोगे किसी डिवाइस को. आपका क्लाइंट कॉल करेगा, सिस्को की डिवाइस किसी क्लाइंट ने खरीदी जो कि बैठा हुआ है यूएसए के अंदर, ठीक है. अब उस क्लाइंट को कभी कुछ प्रॉब्लम फेस हुई, एरिसेंट को सिस्को ने अपना टैग दे दिया, बोल दिया क्योंकि ठीक है हम आपको एक एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ क्लाइंट्स का डेटाबेस देंगे कि जब भी ये लोग कॉल करेंगे हमारे कॉल सेंटर्स के ऊपर, कॉल किसके पास जाएगी? आपके आपके जो एम्प्लॉयज है उसके पास जाएगी. और हम आपको हर एक प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए सर्टन अमाउंट देंगे, एक सर्टन पैसा देंगे. आप उसको रिजॉल्व करोगे, आप अपने इंजीनियर्स खरीदो, अपने इंजीनियर्स को हायर करोगे एंड आप अपने हिसाब से रिजॉल्व करोगे इन इश्यूज को. फिर भी अगर नहीं हो पाता, एक बहुत बड़े लेवल के पर इश्यूज नहीं रिजॉल्व होता, तो देन आप वो फॉरवर्ड कर सकते हो हमारे पास, वो कॉल को फॉरवर्ड कर सकते हो हमारे पास. अब बात आती है, एक क्लाइंट था जिसका कुछ इशू था जो कि उसने फ़ोन करा और कस्टमर केयर के ऊपर कॉल करा. उठाया किसने? इंडिया के किसी इंजीनियर ने उठाया. तो इंडिया का इंजीनियर उसको ठीक करने क्या क्या करेगा? यहाँ से अपने बैग वैग पैक कर पूरा कर यूएसए ट्रैवल करेगा? नहीं. सो व्हाट वी हैव अ प्रोटोकॉल कॉल्ड टेलनेट और एसएसएच, आइदर ऑफ द टू प्रोटोकॉल यू आर गोइंग टू यूज. उससे आपको क्या मिलेगा? आपको उस डिवाइस को कॉन्फिगर कर चेंज करने का मौका मिलेगा, मतलब उसके अंदर कुछ कॉन्फिगरेशनल चेंजेस लेकर आने के चांसेस मिलेंगे. अब वो चांसेस कैसे मिलेंगे? कि आपको उसका एक्सेस मिल जाए, उसका एक्सेस मिल जाए. जैसे हमारे को मेरे लैपटॉप का यहां पर सामने पड़ा हुआ एक्सेस मिल रहा है, ऐसा एक्सेस मिल जाए आपको, या फिर आपको ये एक्सेस मिल जाए. अब राउटर का जीयूआई होता है पर सीसीएनए के कोर्स के बियॉन्ड है, ठीक है. आपको मिलेगा क्या? सिर्फ और सिर्फ कमांड लाइन. ये है कमांड लाइन. आप इस कॉन्फ़िगरेशन के बेसिस के ऊपर, आप कमांड लाइन के बेसिस के ऊपर, आप उस राउटर के अंदर जो भी कमियां पेशी थी उसको आप क्या कर सकते हो? ठीक कर सकते हो बाय सिटिंग इन इंडिया बट योर डिवाइस बीइंग इन यूएसए. दिस इज व्हाट वी कॉल्ड रिमोट एक्सेस. दिस इज व्हाट वी कॉल्ड रिमोट एक्सेस. यू आर इन इंडिया whereas device of yours is in somewhere else, I mean remotely located. Ab it could be right downstairs, it could be niche bhi ho sakti hai wo device. But then in that case what you will do, you will use the resources of the network. Aur hum log padhne kya aaye hain yahan par? CCNA, Cisco Certified Network Associate. So hum log network ke resources ko use kar हम उस डिवाइस का CLI एक्सेस ले सकते हैं. जब आपने यूएसए के अंदर एक्सेस लेना है तो ऑब्वियसली आप इंस्टेड ऑफ यूजिंग द टर्म नेटवर्क, आई वुड कॉल इट इंटरनेट के रिसोर्सेस को यूज कर आपने क्या कर लिया? तो इंटरनेट भी क्या है? इंटरनेट, या फिर ऐसे बोल लूं इंटरनेटवर्क कनेक्शन. इंटरनेटवर्क कनेक्शन. इंटरनेट है क्या? कम्युनिकेशन बिटवीन डिफरेंट नेटवर्क्स, ठीक है. सो आप क्या करोगे? रिसोर्सेज यूज करोगे नेटवर्क के. अब नेटवर्क रिसोर्सेज की बात आती है तो नेटवर्क किसका बना होता है? आज के टाइम में जो कॉमन नेटवर्क आप बोलते हो आईपी बेस्ड नेटवर्क होता है, ठीक है.
सो आप नेटवर्क की रिसोर्सेज को यूज करके कमांड लाइन एक्सेस ले सकते हो. दिस इज व्हाट द सेकंड लाइन. दोनों ही सीएलआई प्रोवाइड करते हैं, बट एक में इशू था, प्लेन टेक्स्ट में जाती है इंफॉर्मेशन. मैंने आपको एक प्रैक्टिकल छोटा सा बताया भी था, जिसमें मैंने आपको वायरशार्क पर कैप्चर कर दिखाया था कि आप जब मैंने यूजर नेम पासवर्ड डाले, जो रिमोट डिवाइस पड़ी हुई थी सामने की तरफ, जो डिवाइस पड़ी हुई थी उसका एक्सेस जब लेकर दिखाया, तो उसमें जो कम्युनिकेशन जा रहा था वो कितना जा रहा था, प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेट के अंदर. पूरा यूजर नेम पासवर्ड जो नहीं थे वो सारे के सारे कैसे जा रहे थे, एकदम प्लेन टेक्स्ट. वायरशार्क एक स्निफर टूल है. स्निफर, स्निफर का मतलब क्या, स्निफ करने का मतलब क्या, ये जो आप करते हो ये, इसको बोलते हैं स्निफ करना. तो व्हाट इट डज इज, जो भी आपके नेटवर्क इंटरफेस कार्ड से ट्रैफिक आ रहा है या जा रहा है, इसकी एक कॉपी को कैप्चर कर आपको दिखाता है भाई क्या गया और क्या आया. कैसे, ये करके. इसीलिए इसको बोलते हैं स्निफर टूल. ठीक है, मार्केट में और भी बहुत सारे टूल्स आपको देखने को मिलेंगे वायरशार्क के अलावा, तो ये फ्री टूल है. मतलब हम लोग यूज़ करते हैं वायरशार्क के, बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि फ्री टूल है, तो मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्री ऑल्सो इज़ यूजिंग दिस. इसके ऊपर बाकायदा एक सर्टिफिकेशन है, जैसे आपका सिस्को सर्टिफिकेशन है, वैसे ही वायरशार्क के ऊपर भी डेडिकेटेडली आपका क्या है, सर्टिफिकेशन है. आप पढ़ते हो वायरशार्क के बारे में क्या, अरे पैकेट कैप्चर कर उसको समझ लेना बहुत बड़ी बात होती है. ठीक है, पता तो वहीं से लगेगा एग्जैक्टली क्या जा रहा है क्या आ रहा है. ठीक है, धीरे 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 आपकी वायरशार्क की स्किल्स भी, जैसे आप CCNA CCNP CCI पढ़ते हो, आपकी वायरशार्क स्किल्स भी पैरेलली इम्प्रूव होती है. यार अब ये तो स्पेसिफिकली मैं नहीं बोल सकता एग्जैक्टली, बहुत सारे हैं. मोस्ट ऑफ द टाइम तो आपको वायरशार्क ही देखने को मिलेगा. क्या स्निफर टूल की बात कर रहे थे ना, किसकी, टेलनेट के लिए, पुट्टी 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 आंख बंद कर पुट्टी. सिक्योर सीआरटी तो बहुत मतलब पेड वर्जन होता है कंपनीज के अंदर, पेड वर्जन मतलब जो कैश रिच कंपनीज होती हैं, जो एक सर्टन लेवल के ऊपर बिलोंग करती हैं, तो वो लोग यूज़ करते हैं स्पेसिफिक एप्लीकेशन. या फिर जैसे आप, कई लोग फैंसी होते हैं बहुत ज़्यादा, तो वो लोग खरीद लेते हैं अपना पर्सनल वर्जन जो नहीं होता वो खरीद लेते हैं. तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो है वो पुट्टी यूज़ होता है. आप देखोगे इंडिया के अंदर तो लगभग लगभग हर एक नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर के डेस्कटॉप पर बना हुआ होगा, तो मैं एक्सपेक्ट करूँगा आप लोग के भी डेस्कटॉप के ऊपर, अपनी मशीन के जो डेस्कटॉप्स हैं उनके ऊपर आपका पुट्टी तो हमेशा दिखना चाहिए. नेटवर्क इंजीनियर की निशानी है ये, पता लग जाता है ये टेक्निकल बंदा है, CLI पढ़ रहा है, कुछ कमांड लाइन पढ़ रहा है, प्रोग्रामर है या फिर कोई इस लेवल के. और अगर बाकी की सब चीज़ें हैं बट पुट्टी नहीं दिख रहा तो लगता है जब आप, अब ये तो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है, सोचो आपके पास में विंडोज़ ही नहीं है, आपके पास में है एप्पल. क्योंकि अगर आप उबुंटू और वगैरह की बात करो तो वो तो हाई बेस्ड पूरा का पूरा CLI, जहाँ रेड हैट आ जाता है लिनक्स बेस्ड आ जाता है, लिनक्स में CLI, तो वहाँ तो आपका कमांड लाइन पर ही चलता है पूरा का पूरा भी. बट व्हेन इट कम्स टू आपका एप्पल, तो एप्पल के ऊपर आपका टर्मिनल कर आता है. ठीक है, टर्मिनल पुराने टाइम के अंदर हमारे पास में जब विंडोज XP वगैरह हुआ करता था तो हाइपर टर्मिनल हुआ करता था, ये भी आपको कमांड लाइन प्रोवाइड करता था. ठीक है, तो आज आपको मैकबुक वगैरह के अंदर टर्मिनल देखने को मिलेगा. हाँ, टर्मिनल के थ्रू एक्सेस करते हो आप CLI. ठीक है, ठीक है, तो वहाँ पर आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की जरूरत नहीं पड़ती. बट अब अगर आ गया हो वायरशार्क या कोई, मतलब वायरशार्क नहीं, सिक्योर CRT या पुट्टी कुछ आ गया हो तो मैं मान लूंगा. स्पेसिफिक वर्जन आ जाते हैं, मैक के अलग हैं, इसके अलग हैं, तो डिपेंडिंग ऑन एनी वन. हाँ हाँ, ये नहीं HTTP बेस्ड है, वेब बेस्ड एप्लीकेशन है.
टीम व्यूअर वगैरह जो नहीं, वेब बेस्ड एप्लीकेशन है, HTTPS के थ्रू वर्क करते, प्रोवाइड क्या कर रही है आपको टीम व्यूअर? CLI नहीं, GUI प्रोवाइड करती है आपको, पूरा का पूरा आपका स्क्रीन देखने को मिल जाता है विंडोज का पूरा तो GUI प्रोवाइड कर रही है, मतलब क्या वेब बेस्ड है, GUI वेब बेस्ड, एक चीज क्लियर थॉट प्रोसेस रखना, GUI मतलब आप रिसोर्सेज यूज कर रहे हो HTTP HTTPS के, आइदर ऑफ द टू, और क्योंकि सिक्योरिटी तो बहुत मेन कंसर्न है तो आप HTTPS ही यूज करते हो, HTTP का भी यूज करते ही हैं। अब बात आ जाती है यार दोस्तों इंक्रिप्शन, यहाँ पर जब इंक्रिप्शन चाहिए डिवाइस को चाहिए इंक्रिप्ट करके डेटा भेजना है, तो इंक्रिप्शन के लिए क्या चाहिए होती है? इंक्रिप्ट करने के लिए, किसी डेटा को इंक्रिप्ट करने के लिए, किसी डेटा को हाइड करने के लिए, किसी डेटा को लॉक करने के लिए आपको क्या चाहिए? कीज, चाबी, क्रिप्टोग्राफिक कीज, क्रिप्टोग्राफिक, वाई द नेम क्रिप्टोग्राफिक, क्योंकि इंक्रिप्शन करने के लिए जो मैकेनिज्म यूज होता है उसको बोल, उस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं क्रिप्टोग्राफी, ठीक है? सो क्रिप्टोग्राफिक कीज चाहिए आपको, और ये क्रीज दो टाइप की कीज होती हैं, सिमेट्रिक एंड असिमेट्रिक। सिमेट्रिक कीज वाली एल्गोरिदम्स जो नहीं होती वो होती हैं आपकी AES, DES, 3DS, जहां पर सिर्फ कितनी की बनाई जाती है? एक की, सिमेट्रिक की मतलब सिंगल की, सिंगल की इंक्रिप्शन फॉर डिक्रिप्शन, इंक्रिप्शन के लिए भी सेम की और डिक्रिप्शन के लिए भी सेम की, पर जबकि मैं बात करता हूं असिमेट्रिक की, इनके अंदर आपको क्या एल्गोरिदम यूज होती है? एल्गोरिदम तो है RSA, किसी को फुल फॉर्म मालूम है RSA की? रिवियस्ट शमीर एंड एल्डमिन, ये थ्री साइंटिस्ट थे जिनके नेम के ऊपर बनी हुई है ये क्या एल्गोरिदम, ठीक है RSA। अब ये की दो टाइप की बनाती है, एक होती है और एक होती है पब्लिक की, इंक्रिप्शन के लिए बनती है, और प्राइवेट की डिक्रिप्शन के लिए बनती है। मैं इतना तामझाम क्यों कर रहा हूं, जा रहा हूं मैं अल्टीमेटली तय के ऊपर, SSH यूज करता है दोनों, SSH यूज करता है दोनों ही टाइप के एल्गोरिथम को, कैसे? ये PC है और एक ये राउटर है, ये दोनों एक की बनाते हैं, किस पर्पस के लिए? इंक्रिप्शन ऑफ
डेटा के लिए। फिर इस की को इनक्रिप्ट करते हैं, इस चाबी को, जिस चाबी से इनक्रिप्शन होगा किस चीज का, डेटा का, उस चाबी को ही इनक्रिप्ट करते हैं किससे, किससे, पब्लिक की से, अपनी अपनी पब्लिक की से। पर्पस क्या था, देखो हम दोनों ने मिलकर एक चाबी बनाई, दोनों ने मिलकर एक चाबी बनाई। अब ये चाबी का पर्पस क्या है, डेटा को इनक्रिप्ट भी करना और डेटा को डिक्रिप्ट भी करना। कौन सी एल्गोरिदम यूज हुई, सिमेट्रिक सिंगल की, इनक्रिप्शन के लिए भी वही की यूज हो रही है, डिक्रिप्शन के लिए भी वही की यूज हो रही है। अब इस की को सिक्योरली एक्सचेंज करना है, दोनों को आपस में एक दूसरे के साथ एक्सचेंज कराना है कि ये की किसी के और के पास में ना चली जाए, ये वाली चाबी। तो क्या करा, इस की को ही इनक्रिप्ट करा, किससे, पब्लिक की से। और पब्लिक की एक दूसरे को पहले से ही एक्सचेंज कर ली, आज आपको डेटा इंक्रिप्शन समझाई दे, सब जगह के ऊपर यही यूज होता है, जहां वीपीएन सिक्योरिटी जहां पर आ गई ना, सब जगह यही यूज होता है मैकेनिज्म। देखो एक चाबी बनाई, इसने इसको रख दिया नाम पब्लिक की ऑफ पीसी। फिर एक चाबी बनाई, इसने भी अपनी एक चाबी बनाई, ठीक है, दोनों ने अपनी की एक दूसरे को सेंड कर दी। कौन सी की, कौन सी की, पब्लिक की। देखो आपको लिखवाया मैंने, पब्लिक की किस पर्पस के लिए यूज में आ रही थी, अब दिनों ने ना मैकेनिज्म देखो अब कैसे क्या होता है, दोनों ने एक रैंडम नंबर यूज करा, इसने यूज कर लिया 10, इसने यूज कर लिया, आप बताओ नंबर। भाई साहब ने बोला 20, ठीक है, एक ने यूज करा 10 और एक ने यूज करा 20। अब जब पब्लिक की एक्सचेंज करी तो इन्होंने एक नंबर के ऊपर तय करी बात कि हम लोग ये नंबर यूज करेंगे एक्स वाई जी। अब ये भी नंबर कोई रैंडम नंबर दे दो, दोनों ने एक दूसरे को एक नंबर एक सेट करा, एक ही नंबर दोनों का, कोई नंबर बताओ। दोनों ने बात कर ली कि हम लोग यूज करेंगे 7 नंबर, कितना हो गया 20. कितना हो गया 1। अब ये नंबर जो निकाला दोनों ने, मैं ब्लू कलर से, पर्पल कलर किसके लिए यूज कर रहा हूं देख लेना, दोनों ने अपना क्या करा, कुछ की यूज कर इसको इनक्रिप्ट करा और एक दूसरे को फाइनली सेंड कर दिया एक दूसरे का नंबर। कैसे सेंड करा, किस किस की से इनक्रिप्ट करा और किस से सेंड करा, देखो कलर कोडिंग से आइडेंटिफाई कर लो। बात इतनी सी है, बात इतनी सी है कि जो डेटा
इस की से इनक्रिप्ट होगा, वो डेटा इस की से ही, कौन सी की से, प्राइवेट की से ही डिक्रिप्ट होगा। और प्राइवेट की मैंने शेयर नहीं की। मैंने, अगर आपसे कुछ डेटा एक्सपेक्ट करना है, मैं एग्जांपल देता हूँ, मैंने आपसे कुछ डेटा एक्सपेक्ट करना है और उसको इनसिक्योर चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, अपनी एक पब्लिक की आपको सेंड कर दूंगा। क्या सेंड कर दूंगा, अपनी। वो जब कोई डेटा को इनक्रिप्ट करेगी, मजाल है कोई और उसको डिक्रिप्ट कर ले मेरे अलावा, क्योंकि मेरे पास में ही है उसकी चाबी खोलने की। बात आ रही है समझ। दोनों डिवाइसेस ने एक दूसरे को अपनी अपनी पब्लिक की एक्सचेंज करी। पर्पस क्या था कि मैंने आपको जब दी, या यूं सोच लो पीसी ने जब राउटर को अपनी पब्लिक की सेंड करी, तो पर्पस क्या था, जब राउटर पीसी को कोई डेटा सेंड करे तो उससे इनक्रिप्ट कर कर सेंड करे। पर यहां पर डेटा सेंड करने के लिए नहीं ये की एक्सचेंज करी, ये की एक्सचेंज करी ये रैंडम नंबर जो सेलेक्ट कर रहे थे, जो नंबर निकल कर आए इसको। अब अल्टीमेटली क्या हुआ, पीसी के पास में एक नंबर पहुंचा, खुद का तो था ही था 70, साथ साथ सामने वाले से क्या पहुंचा, दोनों को अगर ऐड कर लिया तो कितना निकला, 200। ठीक है भाई, गलत तो नहीं हूं। इधर पे भी कितना पहुंचा, 140 पहले से था, 70 इधर से पहुंच गया, कितना पहुंच गया, दोनों के पास सेम नंबर हो गया। अरे सेम नंबर का मतलब क्या है भाई, सेम नंबर का मतलब क्या है, सेम की, यही वो की थी जिससे अब होगा क्या, इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन। तो इतना लफड़ा क्यों पाला भाई, पहले ही पब्लिक की एक्सचेंज कर ली थी, उसी से कर लेते। इट इज वेरी डिफिकल्ट टू इंक्रिप्ट डेटा फ्रॉम डिफरेंट की एंड डिक्रिप्ट डेटा फ्रॉम डिफरेंट की, वेर एज इफ यू यूज ओनली सिंगल की, इट इज वेरी इजी टू इंक्रिप्ट एंड डिक्रिप्ट डेटा। बिसाइड्स दैट, इट ऑल्सो प्रोवाइड्स अ मच बेटर सिक्योरिटी, इट ऑल्सो प्रोवाइड्स अ मच बेटर सिक्योरिटी। एक तरीके से क्यों सोच लो, आपने एक की एक्सचेंज करी, उसको भी इनक्रिप्ट कर एक्सचेंज कराया। बात आ रही है समझ। थोड़ा सा मैं थोड़ा सा डीप चले गया हूँ, कई लोगों के तो एकदम बिल्कुल ऐसे लगा भाई साहब क्रिप्टोग्राफी तो हमारे बस की थी नहीं। कई लोग पढ़कर आए, कितने लोग पढ़कर आए थे क्रिप्टोग्राफी अपने पहले या कहीं पे भी कुछ। हाँ बीटेक, बीटेक के अंदर, बीटेक तो छोड़ो, हाँ वो ऐसा ही होता है, क्योंकि ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, एक या दो बार और पढ़ोगे समझोगे तब क्लियर होगा। इसीलिए द पर्पज ऑफ दिस वीडियोज आर ओनली फॉर दिस, एक बार में नहीं आती चीज़ें समझ में। वीडियो, पूरा वीडियो बना हुआ है, पॉज करना वहाँ से, एकदम फोकस सब जगह से हटाना, फिर ये वीडियो देखो शॉर्ट में। देखो एक कई चीज़ें शॉर्ट में ऐसा लगता है कि एग्जैक्टली हो जाएगी, बट होती नहीं है। ये समझाने का मतलब ये है एग्जैक्टली, फिर मेरे को पूरा ड्रॉ करना पड़ेगा एक पूरा। यूँ समझ लो शुरू में दोनों ने एक्सचेंज करी अपनी पब्लिक की और एक नंबर। पर्पस क्या था, इस नंबर का तो पर्पस ये था कि अल्टीमेटली ये दोनों एक ऐसी चाबी बना पाए जो कि दोनों के पास में क्या हो, सेम। अब वो सेम चाबी बनाने के लिए वो चाबी का जो पैटर्न थी उसका कुछ आइडिया लगाना था दोनों को, कि आधी पैटर्न तूरा का आधी पैटर्न मैं रखता हूँ, दोनों को मिला देंगे तो क्या हो जाएगा, सेम सेम पैटर्न सी निकल कर आ जाएगी दोनों पास। आसान भाषा में समझाऊँ तो ऐसा, अब आधी पैटर्न इसने निकाली आधी पैटर्न उसने निकाली, पर अब इसको पैटर्न को सिक्योरली एक्सचेंज भी कराना था कि ये पैटर्न किसी कोई और ना पकड़ ले। तो पहले जो की एक्सचेंज करी थी इन्होंने, पब्लिक की एक्सचेंज करी थी, उससे इनक्रिप्ट कर दिया उसको, उससे छुपा दिया। अब एक दूसरे को जब सेंड करा तो ये डिक्रिप्ट भी किससे हो सकती थी, सिर्फ वही की से हो सकती थी जो इनक्रिप्शन के, जो प्राइवेट की है उससे। तो अल्टीमेटली दोनों के पास में क्या हुआ, वो की पैटर्न मिल गया।
अब उन दोनों की को क्या करा, जोड़ा तो एक पूरी की बनकर आ गई दोनों ने। दोनों के पास में अगला पिछला हिस्सा तो था ही, किसी के पास पिछला हिस्सा था, किसी के पास आगे वाला हिस्सा था। उधर से आया तो आगे वाला हिस्सा मिल गया, इधर से आया तो पीछे वाला हिस्सा मिल गया, दोनों को आगे पीछे वाला हिस्सा मिल गया। मतलब पूरी की रेडी हो गई। रेडी हो गई तो इस की को यूज करा किसके लिए, डेटा इंक्रिप्शन के लिए भी और डिक्रिप्शन के लिए। अब पर्पस में यहाँ पर देखो, सीसीएनए के अंदर अगर आपको ये नहीं आता कोई प्रॉब्लम नहीं है, सीसीएनए राउटिंग स्विचिंग में अगर आपको ये पार्ट नहीं आता कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात आती है इस बात को लेकर,